ना ठीक है। हाँ हाँ। तो ये नया में ये घुटने में हाँ हाँ। ये दर्द लगता है कुछ इसमें घुसा हुआ जो सुबह उठते सुबह दर्द उठ के, हाँ जी जी। एडी में भी दर्द रहता है? एडी इसमें दर्द रहता है? इसमें नहीं रहता। इसमें नहीं रहता। ये हड्डी है ना, हाँ। ये वाला हड्डी, ये वाला हड्डी में कभी कभी दर्द ऐसे महसूस ठीक है। यहाँ पे कोई दिक्कत होती है क्या? इधर दिक्कत नहीं है, इधर भी दिक्कत नहीं है। कहीं पर इस पे और दो साल से दिक्कत है आपको? नहीं, पैर वाला तो पहले से प्रॉब्लम है। ओके। तो मैं दवा खाया तो सीधा हो गया। फिर ये वाला दर्द हुआ ना नया वाला, तो मैं दिखाया नहीं है। ठीक है, फिर एडजस्टमेंट करना शुरू करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट टाइम जब भी आप आइएगा तो लोअर बैक के आइएगा। जी। पूरी तरीके से दोनों का इधर करें, बैठ सकते हैं। सभी 40 का छोड़ सीधा रखिए इसको। ऐसे पकड़िए। बिल्कुल रिलैक्स। गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, गहरी सांस, ढीला छोड़िए। ठीक है।
ठीक है, नीचे ऊपर कहाँ दिक्कत लग रही है अभी उतना नहीं, अभी उतना प्रॉब्लम नहीं रहती, उतना प्रॉब्लम नहीं लग रहा। ठीक, कमर में कहाँ दिक्कत होती थी? ये वाला, अभी ये वाला, अभी तो उतना